घर में तुलसा माता का पौधा लगाने के फायदे जानने से पहले तुलसा माता का ध्यान करें। उनके श्री चरणों में इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। जिस घर में तुलसा माता का पौधा होता है उस घर में साक्षात माँ लक्ष्मी विराजमान रहती हैं। धन की कभी कमी नहीं रहती है। परिवार में सुख शांति रहती है। नेगेटिव ऊर्जा खत्म होती है। ग्रह क्लेश से भी छुटकारा मिलता है दोस्तों। सबकी मनोकामना पूर्ण होती है। इसलिए आप भी तुलसा का पौधा लगाइए और सुख समृद्धि पाइए।